गाइस, क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। और अभी एक छोटी सी शॉर्ट वीडियो बना रहा हूँ, इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि अम्मा कैटल फार्म की जानिब से एक ऑफर दी जा रही है जो कि व्लॉग के जरिए आप लोगों को पता चलेगा। और अम्मा कैटल फार्म के चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, अपने रिलेटिव्स के साथ। और इस ऑफर से ज़्यादा लोग जो हैं वो एंजॉय करें और फायदा उठाएं। और बेसिकली इसे छोटी रिवील कर देता हूँ कि इस व्लॉग के जरिए जो है वो ऑफर जो है वो इंस्टॉलमेंट के हवाले से इसमें बात की गई है। और लिमिटेड ऑफर है, लिमिटेड जानवर हैं इसके अंदर, कैटल्स हैं लिमिटेड जो इस ऑफर में शामिल हैं। तो असल में मैं इस लोगो जो है हमारा उसमें अम्मा कैटल फार्म जो लिखा हुआ है ना, बेसिकली वही चैनल का जो डिस्क्रिप्शन है, जो उसका लिंक है वो उसी से एसोसिएट है। तो उसको लिखेंगे तो यूट्यूब पे चैनल आ जाएगा, उसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और वीडियो लाजमी देखें क्योंकि इसमें इंस्टॉलमेंट का जिक्र किया गया है। तो उसमें इंस्टॉलमेंट की बात की गई है। तो अभी मैंने बता दिया आप लोगों को, बाकी जो है उस वीडियो के जरिए आप लोगों को सारी चीजें जो है वो समझ आ जाएंगी। कि जो वीडियो है वो इंशाल्लाह 24 घंटे से पहले अपलोड हो जाएगी। तो जब तक ये वीडियो देखें आप लोग, और वो 24 घंटे से पहले जब अपलोड हो जाएगी, तो जब आपने सब्सक्राइब किया हुआ होगा ना तो आपको एक नोटिफिकेशन आ जाएगी, तो आप वो वीडियो देख पाएंगे। और आपके पास अगर नंबर है हमारा